मेरे पास एक एम आई पावर बैंक और इसको मैंने परचेज किया था ऑनलाइन और यह अब हो चुका है ख़राब। तो इसको अब मैं खोलने की कोशिश कर रहा हूँ और अगर आप भी जानना चाहते हैं कैसे खुले तो देखते रहिए मेरा चैनल पीके टेक्निकल वर्ल्ड और लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू चैनल है। चलें शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, यह है माइक का पावर बैंक। देख लीजिए, इसमें दो आउटपुट के कनेक्शन है, एक इनपुट का है जिससे हम चार्जिंग कर सकते हैं और इसमें एक दिया गया है बटन ऑन ऑफ करने के लिए। और यह है 2000 mAh का पावर बैंक। मॉडल नंबर है 2i mi पावर बैंक 2000 mAh 2i। अब इसकी हमने रिपेयरिंग करनी है, इसको खोलना है, देखते हैं ये रिपेयर होता है या नहीं। पहले तो हम इसको सिर्फ खोलने के बारे में सोचेंगे। ये देखिए, ये इनका सिर्फ ऊपर से एक लैमिनेशन करी गई है, उसका हिसाब दिखाया गया है। और इसमें यहाँ से ये देखिए, इसको खोलने के लिए निशान दिया गया है, साफ पता लग रहा है कि यहाँ से खुल सकता है। अब इसको हम यहाँ से खोलेंगे। चलो शुरू करते हैं। ये मेरे पास हैवल्स के किट है, इसमें से हम ले सकते हैं ये वाला। मेरे पास एक इसको होने के लिए हैवल्स की किट है, चेक करने के लिए क्लम्प मीटर, एक प्लायर, एक स्क्रू ड्राइवर, टेस्ट पेन और एक नोज प्लायर। सबसे पहले हम इसको ओपन करने के लिए इस स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करेंगे। वैसे ही खुलना तो बहुत मुश्किल है, पर चलो कोशिश करते हैं। दोस्तों, ये मेरा चैनल अभी न्यू है और पहला वीडियो है टेक्निकल में, तो कृपया मेरा साथ दें। लाइक करें वीडियो, सब्सक्राइब करें चैनल और शेयर करें। दोस्तों देखो, ये हल्का सा यहाँ से ओपन हो गया। इसमें सावधानी जरूर बरतें।
दोस्तों इसके अंदर देखिए एक बड़ी ज़बरदस्त लगी हुई है। इसे खुल नहीं रहा था, ये देखो ये खुल गया। ये टेप बड़ी ज़बरदस्त होती है, बड़ी ख़तरनाक होती है, बहुत जल्दी चल जाता। ये हमने इसकी अनबॉक्सिंग कर ली। दिखने में तो ओरिजिनल लगता है, ये ओरिजिनल है भी। देखिए इसका बक्सा है, यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं 2000 mAh, और यहाँ हमने खोल के देखा है तो यहाँ लिखा हुआ है 1000 mAh, 10,000 या 20,000 है। दोस्तों देखिए आपके सामने ये बैटरी है, दो बैटरियाँ लगाई गई हैं, एक ये ऊपर लगाई गई है, एक ये नीचे फिक्स है। दो बैटरियाँ, तब जाके 10,000 mAh की दो बैटरियाँ लगाई गई हैं। पॉजिटिव टर्मिनल दिया गया है और एक नेगेटिव टर्मिनल दिया गया है। इसमें हमें ये दो आउटपुट के कनेक्शन, एक इनपुट के कनेक्शन दिए गया है। ये हमारा मेन आईसी है, देख लीजिए। सबसे पहले तो मैं इसी को चेक करने वाला हूँ, जहाँ तक मेरे को लगता है यही ख़राब है। सबसे पहले मैं इसमें इनपुट दूंगा, यहाँ से यहाँ पर वोल्टेज चेक करूँगा। यहाँ पर अगर वोल्टेज नहीं आएंगे तो मैं इसको रिमूव करके इसको चेंज करूँगा। अगर इस पे वोल्टेज पूरे है तो इसको मैं डायरेक्ट चेक करूँगा। अगर ये आईसी शॉर्ट होगी तो हम इसको रिमूव नहीं कर सकते, क्योंकि ये आईसी है, लेटेस्ट आईसी आई है मार्केट में, जो अवेलेबल नहीं है। ठीक है जी, चलो शुरू करते हैं। दोस्तों मेरे को यहाँ पर वोल्टेज पूरे मिल रहे हैं। निकाल के चेक करते हैं। ये आप देख सकते हैं चार्जर में आवाज़ आ रही है चार्जिंग कनेक्ट करते हुए। और मैंने इसको मल्टीमीटर से भी चेक किया तो शायद लगता है ये आईसी शॉर्ट है इसकी, और आईसी इसकी अवेलेबल नहीं है मार्केट में। आईसी का नंबर है
ZMI P0527VCA। तो दोस्तों हम इसको रिपेयर नहीं कर सकते। फ़िलहाल इसमें मार्केट में अवेलेबल होती हैं अदर्स कंपनी की पीसीबी, हम उसको लाके चेंज कर सकते हैं और अपना इसको चालू कर सकते हैं, बट इसको हम रिपेयर नहीं कर सकते। बैटरी तो काफ़ी अच्छी है इनकी। तो दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, अपना टाइम वेस्ट ना करें इसमें। रिपेयरिंग करना है तो इसके पहले पार्ट्स सारे कलेक्ट कर लें जो जो ख़राब हैं। अगर मार्केट में मिलते हैं तब रिपेयर करें, वरना इसको रिपेयर ना करें। और मार्केट में 150-150 रुपये 200-200 रुपये की पीसीबी आ जाती है अदर कंपनी की, वो कनेक्ट करके आप चला सकते हैं इसको। और लास्ट में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, इसको कैसे खोलना है, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। आगे भी मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो डालता रहूँगा। मैं ज़्यादातर टेक्निकल वीडियो डालूँगा और बाकी वीडियो भी डालूँगा, आगे आप देख सकते हैं।